नमस्ते दोस्तों, कैसे आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे। मैं रमा आर्या फिर से आप लोगों का अपने YouTube चैनल इंडियाज ब्यूटी एंड कल्चर में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, वात पित्त कफ के ऊपर जो ये सीरीज चल रही है, इसकी 4 वीडियोस आ चुकी हैं। आज ये 5वीं वीडियो है, इसमें ये खत्म हो जाएगी सीरीज। पहली वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया था वात पित्त या कफ हमारी कौन सी प्रकृति है, इसमें से कैसे पहचाने। दूसरी में था अगर वात से संबंधित हमारे शरीर में रोग हो गए हैं, उनको कैसे कंट्रोल करना है। तीसरी में था पित्त से संबंधित अगर रोग हो गए हैं तो पित्त को कैसे संतुलित करें। चौथी में था कफ हमारे शरीर में अगर असंतुलित हो गया, उससे संबंधित रोग हो गए हैं तो उसको कैसे संतुलित करना है। आज बारी आती है तीनों दोषों की। वात पित्त कफ तीनों के तीनों दोष ही अगर असंतुलित हो गए हमारे शरीर में, क्योंकि मैंने आपको लास्ट वीडियो में कफ वाली में बताया भी था कि अगर हमारा कफ असंतुलित हो रहा है और उसको जल्दी से संतुलित ना किया जाए तो ये बाकी दोनों को भी असंतुलित कर देता है, यानी कि वात और पित्त को भी। और फिर त्रिदोष से संबंधित ही सारे रोग समस्याएं हमारे शरीर में आ जाती हैं। तीनों के तीनों दोषों को एक साथ हमें कैसे ठीक करना है, तीनों के तीनों दोषों को कैसे संतुलित करें जिससे हमारा पूरा जो शरीर है पूरी तरह निरोगी रहे, हम स्वस्थ रहें और हम अपने जीवन को सुचारू रूप से चला सकें। हमारा जो शरीर 5 तत्वों से जो मिलके बना है, इससे बना है हमारा हाड़ और मांस। इसी के बीच में ही वायु और आकाश भी है। 5 तत्व हैं जो शरीर बन रहा है। इन 5 तत्वों से वात पित्त और कफ बना है। तो ये जो 3 है अगर इम्बैलेंस है, इसका मतलब है जो हमारे तत्व हैं 5, उन 5 तत्वों में कहीं पे गड़बड़ हो गई है। क्योंकि जो मूल चीज है वही गड़बड़ होगी, तभी तो फल में भी गड़बड़ होगी। तो 5 तत्व गड़बड़ हो जाते हैं। तो आपको मैं एक मुद्रा भी बताती हूं जिससे कि वात पित्त कफ आपके संतुलित रहेंगे। ये जो 5 उंगलियां हैं, इनके जो पोर्स हैं, ये 5 तत्वों को रिप्रेजेंट करते हैं। अग्नि, वायु, आकाश, पृथ्वी और जल। अंगूठे से इन सबको उंगलियों को मिला लो, पालती लगा के बैठ जाओ कमर सीधी करके, और अपने घुटनों पे इस तरह से ऊपर को रख के आंख बंद करके बैठ जाओ। कुछ नहीं करना, बस अपनी आती और जाती सांसों को महसूस करो। हमारी सांस आ रही है और जा रही है। 5 तत्वों को बैलेंस करने का काम करेंगी ये फिंगर टिप्स। सुबह 1 घंटा और शाम को 1 घंटा आप निकालिए अपने लिए। 2 टाइम नहीं निकाल सकते, 1 टाइम निकालिए। आंख बंद करके ध्यान करना अपनी सांसों का। किसी भगवान का ध्यान नहीं करना, कोई मंत्र जाप नहीं करना, कुछ नहीं करना। ये मुद्रा, इसको मुकुल मुद्रा भी कहते हैं, समान मुद्रा भी कहते हैं, समन्वय मुद्रा भी कह सकते हैं। ये मुद्रा है इस तरह से, यूं इसमें बैठ जाइए। अब बहुत लोगों को ये लगेगा हमारा तो टाइम खराब कर दिया, हमारे पास तो 2 घंटे है ही नहीं। निकालने को आप बहुत आराम से निकाल सकते हैं। ये मेरा अपना पर्सनल एक्सपीरियंस है, मैं निकालती हूँ अपने लिए, तो आप क्यों नहीं निकाल सकते। मैं कुछ और करती हूँ अपने लिए, मैं ध्यान करती हूँ, किताबें पढ़ती हूँ। आप भी अपने शरीर के लिए इतना समय निकाल सकते हैं। अब मैंने आपको बताया ही था, औषधियां भी मैं जरूर बताऊंगी आपको। सबसे पहली जो औषधि है वो है त्रिफला, हरड़, बहेड़ा, आंवला। आप सभी लोग जानते हैं, भाई राजीव दीक्षित जी हमेशा कहते थे कि त्रिफला से बढ़ के कोई चीज त्रिदोष को ठीक करने के लिए हो ही नहीं सकती। हरड़, बहेड़े और आंवले को आपको अलग अलग लेना है। बाजार से बना हुआ जो ऑलरेडी पैक्ड आता है त्रिफला, वो नहीं लेना। त्रिफला अलग लेना, हरड़ अलग लेना, बहेड़ा अलग लेना।
व्यास कंपनी का मैं कभी कभी लेकर आती हूँ, 2 बार मैंने यूज किया है। तो 100 ग्राम मैं लेती हूँ हरड़, 200 ग्राम लेती हूँ बहेड़ा, 400 ग्राम लेती हूँ आंवला। ये 1, 2, 4 के रेशो में ही लेना पड़ता है। पाउडर फॉर्म में आता है। आप इनको इकट्ठा एक जगह मिला लीजिए और कांच की बोतल में भर के रख लीजिए। सुबह बिल्कुल खाली पेट एकदम नॉर्मल टेम्परेचर के पानी से लीजिए। सर्दियां हैं तो थोड़ा गुनगुने पानी से ले सकते हैं। इसको जब आप लेना शुरू करेंगे तो साल भर में आपके शरीर से जो रोग हैं वो दूर हो जाएंगे। सर्व रोगों का नाश साल भर करने के बाद ये करता है। यही लिखा हुआ है आयुर्वेद की किताबों में। एक दूसरा नुस्खा है, जो तुलसी है, तुलसी के पत्ते लीजिए आप, 15 तुलसी के पत्ते लीजिए, उनको अच्छे से घोट लीजिए, पीस लीजिए, या तो सिलबट्टे पे या जो खरल होती है उसको थोड़ा थोड़ा पानी डाल के बहुत अच्छे से घोट लीजिए, महीन कर लीजिए बिल्कुल। या तो उसका रस निकाल लीजिए या जरूरत नहीं है रस निकालने की। उसमें मिलाइए 1 चम्मच शहद और थोड़ा सा चुटकी भर काली मिर्च। ये लेना शुरू कीजिए आप बिल्कुल सवेरे खाली पेट। ये भी आपके वात पित्त कफ को संतुलित करेगा। और एक और चीज मैं आपको बताने वाली हूं, लंघनम परम औषधम एक सूत्र है आयुर्वेद का। इसका मतलब है कि लंघन किसी भी चीज का वो सबसे परम औषधि है। तो यहां लंघनम से जो तात्पर्य है वो है भोजन से। पहले भारतीय समाज में परंपरा थी उपवास रखने के। एकादशी का, पूर्णिमा का, महीने में 1 या 2 उपवास लोग जरूर रखते थे, या हफ्ते में 1 उपवास रखते थे कि आज का दिन सूर्य भगवान के लिए है तो हम रविवार का उपवास कर रहे हैं। ऐसे ही बाकी दिनों के लिए भी। तो अगर हफ्ते में आप 1 उपवास रखना शुरू कर दें और उसमें फिर ठूस ठूस के फल और जी उपवास वाली चीजें ना खाएं, हल्के फुल्के फल, संतरे मौसमी जैसे हल्के फल लीजिए, नींबू पानी लीजिए, सेंधा नमक और खांड का मिक्स किया हुआ। इसके अलावा आप पूरा दिन कुछ ना लें, दिन भर ऐसे ही निकालें। पहले पहले तो थोड़ा आपको लगेगा कि हमसे रहा नहीं जा रहा। वात वालों को बहुत मुश्किल आएगी, तो वात वाले लोग फलाहार थोड़ा ज्यादा कर सकते हैं, लेकिन जो पित्त और कफ वाले हैं वो थोड़ा कंट्रोल करें, वो बहुत ज्यादा फलों पे ना टूटें। तो जो लोग हफ्ते में 1 दिन उपवास करते हैं उनका शरीर धीरे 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 अपने आप ही फिट रहने लगता है। तो उपवास भी एक बहुत अच्छा तरीका है। उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो प्लीज इसे लाइक जरूर करना। चैनल पे अगर आप नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन जरूर दबा देना। अगर आपकी कोई समस्या है ब्यूटी से या हेल्थ से रिलेटेड तो मुझे जरूर लिखना कमेंट बॉक्स में, आपके लिए वीडियो जरूर बनेगी। ये वीडियो आपको कैसी लगी मुझे जरूर बताना। मिलती हूँ आपको किसी नई वीडियो में किसी नई इंफॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए आप मस्त रहें, स्वस्थ रहें, खुश रहें। बाय बाय।